ये किस्सा है साउथ अफ्रीका के एक किसान का जिनका नाम मैरियस था। एक बार मैरियस को एक लवारिस हिप्पो का छोटा बच्चा मिला जिसे उठाकर वो अपने खेत में ले आए और वहीं पालने लगे। मैरियस हिप्पो को बहुत प्यार भी करते थे, इसके साथ खेलते भी थे और हिप्पो के ऊपर बैठकर सवारी भी किया करते थे, जो कि लोगों को काफी पसंद आया करता था। लेकिन मैरियस एक बहुत बड़ी गलती किया करते थे। जब वो हिप्पो बड़ा हो गया तब भी वो उसे बांध के नहीं रखा करते थे, उसे खुला ही छोड़ दिया करते थे। एक दिन अचानक मैरियस अपने घर से लापता हो गए और जब मैरियस अपने घर न आए, उनके घर वालों ने पुलिस को रिपोर्ट कर दिया। जांच के बाद पता चला कि मैरियस की बॉडी टुकड़ों टुकड़ों में पड़ी है। अब बाद में पता चला हिप्पो बहुत गुस्से में था और उसी ने मैरियस के टुकड़े टुकड़े किए थे।